नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज बात करेंगे हम अगली होम्योपैथिक मेडिसिन अमोनियम कार। ये मेडिसिन चिली है, ठंड से इसके रोग बढ़ जाते हैं, यानी कि शीत प्रदान मेडिसिन है। ठंड से परेशानियाँ बढ़ती हैं और हीट या गर्माहट से परेशानियाँ कम हो जाती हैं। दोस्तों इसके कुछ लक्षण जो आपको आपकी परेशानी से निजात दिला सकते हैं। जैसे अमोनियम कार्ब का सबसे जो बेस्ट सिम्टम्स माना जाता है या अपन यूज कर सकते हैं, लेटने से परेशानी बढ़ जाती है, यानी कि श्वास लेने में दिक्कत आती है, ब्रीथिंग करने में दिक्कत आती है। जब हम लेट जाते हैं तो हमें बैठा होना पड़ता है, यानी कि आप लेट नहीं सकते बहुत ज़्यादा। पहला सिम्टम्स इसका ये है। दम घुटने लगता है। दूसरा सिम्टम्स है वो ये है कि जैसे हम सुबह जाग के या कभी भी पानी से मुंह साफ करते हैं, मुंह धोते हैं, तो फेस वॉश करेंगे उसके तुरंत बाद ही नाक से पानी आने लग जाएगा, यानी कि एपिटेक्सिस की बहुत अच्छी मेडिसिन मानी जाती है। इसमें बहुत अच्छे से काम करती है मेडिसिन। दोस्तों और एक इसका लक्षण है कि हमें कभी भी बुखार आए, यानी कि सर्दी लगी, फीवर हो गया, फीवर जैसे तैसे छोड़ जाता है, उसके तुरंत बाद खांसी पकड़ लेती है, ड्राई कफ, और इतना भयंकर कफ कि आप खांस खांस के गला छिल जाता है, छाती में चेस्ट में दर्द होने लग जाता है। स्पेशली कि जब फीवर था तब खांसी नहीं थी, लेकिन फीवर जैसे ही सही हुआ खांसी स्टार्ट हो गई और वो सही होने का नाम नहीं ले रही। ऐसी कंडीशन में आप अमोनियम कार 200 की 1-2 डोजें यूज कीजिए। उस सभी समस्या से जो और मेडिसिन फेल हो जाती है, लगातार खांसते खांसते आपके गले तक छिल जाते हैं, वोमिटिंग तक हो जाती है, ऐसी कंडीशन में अमोनियम कार बहुत अच्छे से मदद करती है। दोस्तों इस मेडिसिन की और एक बहुत अच्छा लक्षण है कि चेकअप बिल्कुल परफेक्ट है, बहुत ज़्यादा कोई परेशानी नहीं है, लेकिन व्यक्ति वीकनेस होता जा रहा है, पड़ा रहता है, निढाल रहता है, कमजोरी इतनी कि वो हिलडुल भी नहीं सकता, इवन लेटा ही रहेगा या बैठा रहेगा, वो कोई ज़्यादा काम नहीं करेगा। चेकअप करवाते हैं, इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं सो होती है। लगता है ऐसे जैसे हार्ट वीक हो गया, लंग्स वीक हो गए या और कोई दिक्कत आएंगी, लेकिन सब कुछ नॉर्मल होते हुए भी पेशेंट एकदम निडाल वीक पड़ा रहता है। उस कंडीशन में आप अमोनियम कार यूज करेंगे। दोस्तों बहुत अच्छे एक मैजिक की तरह ये मेडिसिन काम करती है ऐसी कंडीशन में, और आपको बहुत अच्छा आराम मिल जाएगा। इसकी परेशानियां सर्दियों में बहुत ज़्यादा या ठंड से ठंडे मौसम में या ठंड किसी भी तरीके की हो, कूलर एसी वगैरह हो, उसमें अपन को दिक्कत आती है, लेटते ही समस्याएं बढ़ जाती हैं। ऐसे लक्षणों में आप अमोनियम कार मेडिसिन यूज कीजिए और इसके चमत्कारी प्रभाव देखिए। दोस्तों जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और सभी भाइयों को, सभी दोस्तों को मेरी तरफ से, पूरे परिवार के लिए हैप्पी होली, हैप्पी होली। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अच्छे से मनाइए बगैर कुछ किसी नुकसान से। कलर्स से खेलिए, ना कि कीचड़ों से, क्योंकि किसी को कुछ नुकसान भी हो सकता है। और जिन भाइयों को एलर्जी है प्लीज़ उनसे किसी भी तरीके का मजाक ना करें, क्योंकि ये उस व्यक्ति को ही पता होता है जो इस चीज़ से परेशान है। तो सेफ तरीके से आप अपनी होली मनाइए। यही मैं आशा करता हूँ कि सभी बहुत अच्छे से रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। नमस्कार दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।